हम सबको छींक आती है ना? एक बिल्कुल आम सी बात। लेकिन कभी रुक कर सोचा है कि इस एक सेकंड में हमारे जिस्म के अंदर होता क्या है? ये कोई मामूली रद्द अमल नहीं जनाब, ये तो हमारे जिस्म का एक हाई स्पीड डिफेंस सिस्टम है। चलें आज इसी की गहराई में उतरते हैं। अच्छा, तो इसका एक बड़ा दिलचस्प साइंसी नाम भी है। तिब्बी जबान में इसे कहते हैं स्तर्न्यूटेशन। अब यह है क्या? सीधे लफ्जों में ये हमारे जिस्म का एक हिफाजती रिफ्लेक्स है जिसका मकसद है नाक के रास्ते को साफ करना। तो सवाल यह है कि आखिर ये जो एक गैर इरादी, यूं समझें कि एक छोटा सा हयातियाती धमाका होता है, इसे शुरू कौन करता है? इसका जवाब वो हमारे जिस्म के अपने ही अंदरूनी कम्युनिकेशन सिस्टम में छुपा है। देखें, छींक का जो सबसे बड़ा मकसद है ना, वो है हमारे जिस्म की हिफाजत। ये कोई इत्तेफाकी अमल नहीं है, बल्कि हमारे सांस लेने के निज़ाम के लिए एक बहुत ही अहम दिफाई तरीका है। मतलब ये जिस्म का तरीका है कि भाई जो भी नापसंदीदा चीज़ अंदर आई है उसे फ़ौरन बाहर निकालो। अच्छा, तो ये नापसंदीदा चीजें हैं क्या? अरे ये कुछ भी हो सकता है। धूल मिट्टी, पोलन, धुआं, जरासीम यानी बैक्टीरिया और वायरस, यहां तक कि कोई तेज परफ्यूम भी। ये सब वो छोटे छोटे हमलावर हैं जिनसे हमारा जिस्म इस एक ताकतवर छींक के जरिए निपटता है। चलें अब जरा इस पूरे अमल को एक एक कदम करके समझते हैं। सबसे पहले जिस्म का अलार्म सिस्टम कैसे बजता है, मतलब वो पहला सिग्नल कैसे जाता है। ये सारी कहानी नाक के अंदर एक लम्हे में शुरू होती है। यहां पर एक बहुत दिलचस्प किरदार है सीलिया का। ये क्या है? ये हमारी नाक के अंदर मौजूद नन्हे नन्हे बालों जैसे स्ट्रक्चर्स हैं। यूं समझें कि ये हमारे जिस्म के माइक्रोस्कोपिक गार्ड्स हैं जो हर वक्त पहरा दे रहे होते हैं, और जैसे ही कोई बाहर की चीज अंदर दाखिल होती है, ये फौरन खतरे का अलार्म बजा देते हैं। जैसे ये अलार्म बजता है, एक पैगाम सीधा दिमाग की तरफ दौड़ता है, और ये किसी आम रास्ते से नहीं, बल्कि एक आसाबी सुपर हाईवे पर सफर करता हुआ हमारे जिस्म के मिशन कंट्रोल तक पहुंचता है। मुसन्निफ मेजर रिटायर्ड तारिक महमूद के काम के मुताबिक इस पूरे अमल को हम 4 आसान मराहिल में समझ सकते हैं। पहला, जलन का एहसास। दूसरा, दिमाग से हुक्म मिलना। तीसरा, जिस्म का तैयारी पकड़ना। और चौथा और सबसे दिलचस्प, छींक का धमाका। तो ये जो सिग्नल है, ये ट्राइजेमिनल नर्व नामी एक खास असाबी रास्ते से गुजरता है, और इसकी मंजिल वो है दिमाग के पिछले हिस्से में मौजूद मेडुला ओब्लोंगाटा, जहां छींक का मरकज वाक़या है। यहीं से असल एक्शन का हुक्म जारी होता है। अब जैसे ही दिमाग से कमांड मिलती है, जिस्म एक जबरदस्त लॉन्च की तैयारी शुरू कर देता है। ये मरहला किसी एक्शन फिल्म से कम नहीं, जहां जिस्म खुद को एक धमाके के लिए तैयार करता है। पहला काम, एक गहरी सांस ली जाती है। हमारे फेफड़े तेजी से हवा से भर जाते हैं, बिल्कुल ऐसे जैसे किसी बड़ी कार्रवाई के लिए ईंधन भरा जा रहा हो। फिर फौरन बाद गला और हमारी आवाज की नालियां एकदम बंद हो जाती हैं। इससे सारी हवा अंदर ही कैद हो जाती है और सीने के अंदर जबरदस्त प्रेशर बनना शुरू हो जाता है। और ये प्रेशर बढ़ता ही चला जाता है, बढ़ता ही चला जाता है, यहां तक कि वो अपनी आखिरी हद को पहुंच जाता है। ये छींक से ठीक पहले का खामोश तूफान है। और फिर वो लम्हा आता है, 100 मील फी घंटा की रफ्तार का धमाका। ये जिस्म के उस छोटे से लेकिन अहम मिशन का क्लाइमैक्स होता है। जी हां, आपने सही सुना, तकरीबन 100 मील फी घंटा यानी 160 किलोमीटर फी घंटा। ये वो नाकाबिले यकीन रफ्तार है जिससे हवा और वो नापसंदीदा जर्रात हमारे जिस्म से बाहर निकलते हैं। और बात सिर्फ रफ्तार की नहीं है, एक ही छींक में 1 लाख तक जरासीम वाले कतरे बाहर निकल सकते हैं। ये नंबर हमें बताता है कि ये अमल कितना ताकतवर है, और साथ ही साथ हमें एहतियात की भी याद दिलाता है। इस पूरे अमल को समझने के लिए मेजर रिटायर्ड तारिक महमूद की ये बात बहुत खूबसूरत है। वो कहते हैं, छींक को अपनी नाक का रीसेट बटन समझें। एक सादा सी बात, लेकिन कितनी गहरी है। तो चलें इस बात को एक सवाल पर खत्म करते हैं। अगर छींक जिस्म का एक बायोलॉजिकल रीसेट बटन है, तो सोचें हमारे जिस्म में ऐसे और कौन-कौन से खुदकार रीसेट बटन हैं जो हर रोज हर लम्हा हमारी